दोस्तों, तो आज हम करने जा रहे हैं अपने न्यू वॉच की अनबॉक्सिंग, जो कि है एडिक कंपनी की। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, एडिक की न्यू जनरेशन वॉच है और पीछे इसकी कुछ दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी प्राइस 1500 रुपये दिखा है, लेकिन मुझे अमेजोन से 500 रुपये की पड़ी है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे कि आप इसको बाय कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। दोस्तों इस तरह की हमें कुछ अंदर वॉच मिल जाती है, ये एडिक की, और ये यहाँ कंपनी की ब्रांडिंग की गई है एडिक। और ये बाकी कुछ ऐसा दिखता है इसका। जो इसको बाहर निकाल के दिखाते हैं आपको। बॉक्स करते हैं साइड में से। ये हमारी वॉच, ये रही हमारी वॉच। इसमें टाइम टू पहले सेट कर दिया था। दोस्तों ये रही हमारी वॉच एडिक की, बहुत ही अच्छी क्वालिटी वॉच है, मेरे को तो बहुत पसंद आई ये वॉच। दोस्तों ये रही हमारी वॉच, तो देखने में कुछ ऐसी लगती है। इसके पीछे ब्रांडिंग दे रखी है इसकी, आपको फोकस कर रहा है। ये हमारी पूरी वॉच। दोस्तों ये मुझे अमेजोन से पड़ी है 500 की। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह। देखने में थोड़ी थोड़ी जी शॉक की तरह दिखती है, लेकिन जी शॉक की है नहीं। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की वॉच, आप इसको जरूर से बाय करें। आपका बजट, अगर आपका बजट 500 रुपये का है तो बहुत सही वॉच है। तो दोस्तों इस वीडियो को हम करते हैं यहाँ पे एंड। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सब्सक्राइब करो BSO ब्लॉग्स को, घंटे का ऑप्शन दबाए मत।